15 मिनट्स में रेडी होने वाला बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ब्रेकफास्ट। तो आज हम बना रहे हैं आलू सैंडविचेस। तो सबसे पहले मैंने टमाटर, प्याज और लहसुन को अच्छे से काट लिया एंड देन मैंने एक बेसिक सा छौंक तैयार किया है जिसमें मैंने हींग, जीरा और ये सब मसाले डाल के आलू को अच्छे से उसमें मिक्स कर लिया है। एंड उसके बाद मेरे पास ब्रेड के कुछ बन्स पड़े थे, तो मैंने अपना जो भी ये बना था आलू का पेस्ट, इसको ब्रेड पे स्प्रेड करके अच्छे से सेक लिया था दोनों साइड से। एंड साथ में मैंने बनाई थी मेरी फेवरेट बनाना एंड डेट्स की स्मूदी, दैट इज़ विदाउट शुगर। इसमें